अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं पहली दफ़ा ये व्लॉग बना रहा हूँ और ये इस व्लॉग में मैं आज गंदम काटूँगा। मैंने इससे पहले कभी भी गंदम नहीं काटी है, मैं पहली दफ़ा काट रहा हूँ। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफजाई करें। गंदम काटना इतना भी मुश्किल नहीं, लेकिन उफ ये गर्मी।